मैं बाप हूं, मैंने ख्वाब बेचे तो ख्वाब सबके खरीद लाया। वाह। मैं वो हूं जिसने अजाब झेले तो आप लोगों ने चैन पाया। मुझे जो बदले में मिल रहा है, सिला ये क्या है, इनाम क्या है, मेरा बताओ मकाम क्या है। वाह वाह वाह। कभी सुनो मुझसे लाडलो तुम मेरा फसाना मेरी कहानी। कभी तो पूछो कहाँ गई है मेरी वो रंगों भरी जवानी। वाह।